शेर सो रहा था कि तभी छोटी बच्ची हो क्या? साले को छोड़ूंगा नहीं। शेर हिरण को मारने चल देता है। तेरी बहन को कौन है तू? तेरी बहन। शेर बैठकर सोचने लगता है, फिर वो पेड़ पर चढ़कर पकड़ने की कोशिश करता है। साले को बम से उड़ा दूंगा, एक बार हाथ में आ जाए तो। बाप रे, अरे दादा रे, नहीं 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 नहीं, अरे नहीं भाई। अब हिरण यहाँ पर घास खा रहा है। शेर उसको पीछे से पकड़ने आता है। हिरण जैसे ही पीछे देखता है, शेर उसी के जैसे उछलने लगता है। शेर उछलते हुए जा रहा था, तभी वो देखता है कि दो चिड़ियां डाल पर उल्टा चल रही हैं, लेकिन वो आगे देखना भूल जाता है। अरे मम्मी रे, अरे बाप रे। दोस्तों, इसके आगे का पार्ट चाहिए तो एस या नो में बताना।